try to recall only. And you are most welcome to switch on your mic and then ask questions also. So till now what we did is that we tried to draw the architecture of a simple single layer neuron that was having x1, x2 and up to xn as inputs, which were further connected to your peer neuron. The first neuron was connected using the weight k1, second was using the weight k2, and the nth was connected using kn. Let it generate an output that is equal to u of k. And then also the bias that is called as vk. Now this uk plus vk goes to a function that is called as your activation function, and the activation function further generates your output. सबको दिखाई दे रहा है मुझे? Yes. तो कहते हैं अभी जो uk है, what exactly is this uk? uk is equal to uk के किसके इक्वल था? x1 multiplied by w of k1 plus x2 multiplied by w of k2 and w of xn multiplied w of kn. This is equal to your uk, this one. And what is vk? vk was equal to your uk plus your bias. That is this one. Bias plus this product, this weighted sum of your inputs is equal to vk. Now this vk is going to decide your yk. Means y of k will be a function of your v of k. Now this f of the vk, this is called as your activation function, to be very exact. तो ये तो आपका एक्टिवेशन फंक्शन है f, इसमें एज इनपुट जाएगा vk और जनरेट होके जाएगा आपका y of k. ठीक है बेटे, यहां तक किसी को डाउट है? इस आर्किटेक्चर में हमने पहले भी डिस्कस किया. इज देयर एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस स्ट्रक्चर? नहीं? एक बार माइक ऑन करके बताओ बेटे, यस नो? क्लियर है सबको? ये वाला आर्किटेक्चर सबको दिखाई दे रहा है जो मैंने लिखा है? डन? ओके. तो आप कहते हैं इससे थोड़ा सा नेक्स्ट में आगे बढ़ो, कहते हैं कि न्यूरल नेटवर्क एज थ्रेशोल्डेड यूनिट्स. दो चीजें हैं, न्यूरल नेटवर्क एज थ्रेशोल्ड बेस्ड फंक्शंस, और दूसरा क्या है? न्यूरल नेटवर्क्स एज लीनियर यूनिट्स. तो कहते हैं न्यूरल नेटवर्क्स फिलहाल दो तरीके से हम पढ़ना चाहेंगे. द फर्स्ट वन इज दैट न्यूरल नेटवर्क व्हेन यूज्ड एज योर थ्रेशोल्ड बेस्ड फंक्शंस, न्यूरल नेटवर्क्स व्हेन यूज्ड एज योर लीनियर. तो सबसे पहले इसको उठाओ, न्यूरल नेटवर्क्स एज थ्रेशोल्ड बेस्ड फंक्शन. तो इसमें क्या कहते हैं? दैट व्हेन योर yk इज इक्वल टू 1 if your vk is greater than 0 and yk is equal to 0 otherwise. Means if this is your activation function, means yk is always going to be equal to 1 whenever your vk is greater than or equal to 0, then it will generate output as 1, otherwise as 0. So it can be very well drawn using the graph that on horizontally we are going to plot your v of k, vertically we are going to plot your y of k. Visible hai sabko? To ye kisko approach kar raha hai? Plus infinity ko, aur ye kisko approach kar raha hai? Idhar minus infinity ko. To y k aur v k mein relationship kya hai? That whenever it is equal to or greater than 0, then it will be generating 1 as output, and whenever it is less than or equal to 0, it will be generating your 0 as output. So this is going to be your threshold based function. Means neural networks are acting as your threshold functions. Okay, the ye jo aapka activation function, it is
used by your nebula base, neural network. This is kind of network of nebula base. जब जो आपकी ओरिजिनल इंसेप्शन हुई न्यूरल नेटवर्क की 1960s या 50s में, तो पहला न्यूरल नेटवर्क था आपको मैकुला पिट्स. तो मैकुला पिट्स वाज मेकिंग यूज ऑफ थ्रेशोल्ड बेस्ड फंक्शन व्हिच बिहेव्स इन दिस वे दैट इट वाज जनरेटिंग वन एज आउटपुट व्हेनेवर द इनपुट गैदर्ड इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 एंड इट वाज जनरेटिंग 0 एज आउटपुट वन योर इनपुट वाज लेस देन 0. So this is the behavior for your macular pits neural. And the other variation of the same is that now assume that your output and inputs are bipolar in nature. Bipolar. Then in case of bipolar, this function, this threshold function is G will change. As like whenever the output is greater than 0, the output shown by the neuron will be equal to plus 1. Whenever it is less than 0, then it will show as minus 1. And whenever it is equal to 0, then the output generated will be equal to 0. So vertically is your yk, horizontally is your vk. This approaches to minus infinity, this approaches to plus infinity, and the overall function we can write is that yk is equal to plus 1 if p of k was greater than 0, is equal to 0 if p of k is equal to 0, is equal to minus 1 if p of k was less than 0. So this is your bipolar threshold function. So your macula pits will perform or you can say we operate in both of these cases. Whether it was equal to your thresholded bipolar nature or thresholded binary nature. Got it? Okay, सभी लोग समझ गए हो कि neural network has threshold based function from दो cases में use कर सकते हैं. Now move to the second one. The second one says, इसमें बेटा किसी का कोई क्वेश्चन कोई प्रॉब्लम इसमें है? हम एक बार पहले भी पढ़ चुके हैं. कोई क्वेश्चन? चलो अब नेक्स्ट में मूव करोगे तो न्यूरल नेटवर्क एज लीनियर यूनिट्स. बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा न्यूरल नेटवर्क की. तो जब हम ऐसे लीनियर यूनिट्स यूज कर रहे हैं, अब बता कि लीनियर यूनिट्स का मतलब क्या है. अगर सपोज करो कि मेरे पास दो वेरिएबल्स हैं, हाइट एंड वेट. हाइट एंड वेट ऑफ अ पर्सन है. मैंने इन दोनों को ड्रॉ किया कि हाउ योर वेट इज रिलेटेड टू योर हाइट. हॉरिजॉन्टली क्या प्लॉट की हाइट और वर्टिकली क्या प्लॉट किया इसका वेट प्लॉट किया. लेट वेट बी इक्वल टू वाई एंड योर हाइट बी इक्वल टू एक्स. देन हाइट इज इक्वल टू किसके है एक्स के, वेट इज इक्वल टू वाई है. और कहता है इसके कॉरस्पॉन्डिंग मुझे काफी सारी वैल्यूज दी हुई थी. लेट पी नंबर ऑफ वैल्यूज वर प्रोवाइडेड टू अस व्हिच सेज दैट इफ हाइट इज इक्वल टू दिस देन व्हाट इज गोइंग टू बी द वेट ऑफ द पर्सन. कुछ एक ऑब्जर्वेशन मेरे पास आई. उसने बोला उसकी हाइट 4 फीट है, तो उसका जो वेट है दैट वाज इक्वल टू 50 केजी. उसके बाद कहता 4.3 में उसका वेट हो गया 52, 4.6 में उसका वेट हो गया 60, जब उसकी हाइट 3.7 थी तो उसका वेट था सपोज 40. तो इस तरीके से मेरे को कितने दिए, मुझे पी नंबर ऑफ पैटर्न्स दिए. ये सबको दिखाई दे रहा है ये वाला टेबल. इसमें मैंने क्या लिया कि देयर वाज अ वेरिएबल नेम्ड एज वेट व्हिच वाज लीनियरली डिपेंडेंट अपॉन हाइट. तो नॉर्मली इसके लिए इसकी सपोज मुझे प्रेडिक्शन करनी है. आफ्टर हैविंग पी नंबर ऑफ पैटर्न्स आई वांट टू प्रेडिक्ट दैट व्हाट इज गोइंग टू बी द हाइट इफ इट न्यू
पर्सन विद इन योर वेट कॉम्स इन, तो ये मेरा टारगेट है कहता है, इसको मैं स्टैटिस्टिकली यूजिंग लाइन फिटिंग सॉल्व कर सकता हूं। लाइन फिटिंग के लिए क्या करूंगा कहता है कि मैं हाइट को मैंने हॉरिजॉन्टली रखा और जो वेट को वर्टिकली रखा, तो मैंने इन सभी पॉइंट्स को क्या किया, प्लॉट कर दिया। प्लॉट हो जाएंगे सभी पॉइंट्स, कहते ये सभी पॉइंट्स मेरे प्लॉट हो। अब कहता है इसमें से क्या किया स्टैटिस्टिकली, स्टैटिस्टिकली मैंने क्या किया एक लाइन फिट की, लेट इट बी आवर लाइन। कहते ये मेरी एक लाइन है जो कि पूरे डाटा को फिट करेगी, ऑप्टिमल फिट करेगी। डन। तो कहता है कि इस लाइन की जो इक्वेशन है इट विल बी इक्वल टू y इज इक्वल टू mx plus c। अब कहता है यहां पर वेयर m इज द स्लोप ऑफ द लाइन, c इज द y इंटरसेप्ट x इंटरसेप्ट। Done. C is the intercept and M is the slope of the line. So statistically, we can find these both variables M and C. And once found, then this equation can be used for predicting the newer values of your weight when your height is when a newer value of your weight when height is given to you. So this is the simple mechanism of your statistics by which we always try to fit the line within the given time. Only condition is that there should be linear dependence amongst your variable y and your variable x. जब जब उसमें linear dependence होगी तभी मैं find out कर पाऊंगा उसको। बेटे यहाँ पर किसी यहाँ तक किसी का question है कोई, यदि मैं linear dependence बोल रहा हूँ और ये एग्जांपल जो लिया वेट और हाइट का, इसमें किसी को प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन है, माइक ऑन करो और पूछ लो। हां जी बेटे कनिष्ठ वर्मा, कुछ प्रॉब्लम है इसमें? नो सर। और बच्चों बी एक्टिव ऑल ऑफ यू, कुछ क्वेश्चन हो साथ के साथ पूछ लो बेटे। चलो तो कहता है कैम ने कि एक तो तरीका क्या है कि y is equal to mx plus c, कि मैं लाइन फिट कर लूं, स्लोप निकालूं स्टैटिस्टिकली और इंटरसेप्ट निकाल लूं और उसके बाद मैं आपको इस इक्वेशन का डायरेक्टली यूज कर लूं। अब कहता है कि अब इस इक्वेशन में देखो कि x के ऊपर भी कोई लिमिट नहीं है, x में गो टू इंफिनिटी, y as well may go infinity, but in real cases there are always some limits imposed upon the values of x as well as upon the value of y. Suppose we want to put those limits, then we need to make our function a little bit bounded. In this case, there is linear dependencies amongst your x and y, between x and y. So as x increases, y increases, as x decreases, y also decreases. So negatives will not go, but you may just look at it. अब कहते हैं कि suppose मुझे इसको limit down करना है, तो limit down करने के लिए क्या करोगे? कहते हैं after a certain limit, suppose this one, this has to be limited. So we need to put a break upon its increase and try to make it constant. And in the same way, suppose in some other problem, negative values are also there, then we can make this. It means we can just put a range constraint upon the values of your output, which can be taken as corresponding to your input probability. So, इसके लिए अलग आपके equation function है, equation function के लिए आपके अलग सॉल्व करने के लिए
In this case, only one variable is needed. So let it be your input layer. It was having X as its input, and one output unit was there. Let it be K. Let it be one, and it was connected to the output unit using K1. And again, let your bias be represented using plus 1 as input, and its weight is going to be equal to W of K0. Then will generate YK as output. But ये वाला जो diagram है, ये सबको समझ आ गया है? पहले भी discuss किया था कि जो मैंने अभी अभी पीछे एक diagram बनाया था, ये वाला, जहाँ पर मेरे काफी सारे neurons थे और एक मेरा output neuron था, ये सब इसके connected थे और इसके ऊपर एक बायस काम कर रही थी बी ऑफ के. तो इसके लिए जो इक्वेशन लिखी थी वो हमने क्या लिखी थी, दैट वाई ऑफ के विल बी इक्वल टू, क्या होना चाहिए था, वाई ऑफ के, वाई ऑफ के से पहले वी के निकाला था, वी के किससे इक्वल था, वी के इज इक्वल टू यू के प्लस बी ऑफ के. तो यू के किसके इक्वल था, वाज इक्वल टू समेशन ऑफ आई इज इक्वल टू 1 टू एन और एक्स ऑफ आई और W of K of R. मतलब क्या है, कहने का कि x1 W of K1 x2 W of K2 up to xn W of Kn सब सम होंगे, जिसमें जा रहे थे UK में. UK में जाने के बाद UK में BK जो आपकी बायस BK के लिए उसमें ऐड हो गई थी. अब कहता है ऐड अप होने के बाद इस पे क्या जनरेट कर रहा था, YK was equal to your F of BK, ये इक्वेशन जनरेट कर रहा. अब कहता है कि इसको थोड़ा और सिंपलीफाई करने के लिए क्या बोल रहा, let us try to make it more simpler by assuming this BK as also as a kind of your input branch. इसमें क्या करो, इसकी input हमेशा plus one रहने वाली है और इसको मान के चलो कि ये क्या है, equal to A of 0 है. तो B of A has now become W of A 0. हमेशा इसकी input जो branch है वो is equal to plus one रहने वाली, ताकि bias हमेशा मिलेगी एक्टिव रहे ऑलवेज. और कहता है कि जब मैंने इसको लगभग पेज जीरो ज़ूम कर लिया तो इसकी कॉरस्पॉन्डिंग की फॉर्मूला भी चेंज हो जाएगा. अब ये पहले वन था, अब ये आई इक्वल टू 0 टू एन हो जाएगा. डन. तो उसके बाद कहता है इसमें इसकी पीके की जरूरत नहीं रहेगी, तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, यूके. या फिर कहो कि जो बीके है आपका डायरेक्टली निकल आएगा, बीके इज इक्वल टू योर डब्ल्यू Ki multiplied by xi ranges from i is equal to 0 to n, और इसके ऊपर फिर directly आप activation function. तो यही वाली notation, यही वाली convention हम follow करते हैं कि अब हमने bias को be represented using the weight w of k. तो अब कहता है जो yk, और हमने assume किया कि एक linear function है, आपको क्या है, linear function है which is generated your y. In that case, y of k will be equal to क्या होने वाला है, w of k1 multiplied by x plus w of k for 0. तो ये इक्वेशन बनने वाली है आपकी y of k. तो ये समझ रहे हो सब लोग, ये जो मैंने लेफ्ट साइड में ड्रॉ किया कि स्टैटिस्टिकली हम प्रॉब्लम को लीनियर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, करेंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग मैंने क्या किया है, उसमें न्यूरल नेटवर्क के फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट किया सेम लीनियर. सबसे जरूरी बात है बेटे यही तक पहुंचना, इस चीज को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना कि हमने कैसे दोनों को कंपेयर किया. इसमें किसी का कोई क्वेश्चन हो बेटे पूछ लो, चेक बॉक्स में डाल के पूछ लो, माय बॉक्स. है कोई क्वेश्चन किसी का, डन, एनी क्वेश्चन, अरे चेक बॉक्स में लिख दिया करो, यस नो, नहीं कोई क्वेश्चन, चलो. तो कहते हैं ये मेरी लीनियर इक्वेशन है. अब इसमें मुझे बताओ बेटे कि बायस या फिर इसमें जो मैंने स्लोप था वो मेरा स्लोप कहां से लगेगा, W of K1, it becomes slope. और जो मेरा intercept है, वो क्या चला गया मेरा? W of K0. तो एक तरह से मेरे दो variables जो थे यहाँ पर slope
और जो इंटरसेप्ट है वो फर्स्ट वाला जो वेट है दैट बिकम्स स्लोप एंड सेकंड वाला जो वेट है दैट बिकम्स योर इंटरसेप्ट। तो कहता है ये मेरा इंटरसेप्ट। ओके अब कहता है सपोज इनिशियली इसने क्या किया कि इन दोनों वेट्स को इनिशियलाइज कर दिया, w ऑफ p1 को 0.5 और w ऑफ p0 को 0.2, ये उसने इनिशियलाइज कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ, ये 0.5 बना और ये क्या बना इज इक्वल टू 0.2 बना। डन। अब कहता है कि जितने भी p नंबर ऑफ पैटर्न्स दिए हुए थे इनमें से फर्स्ट पैटर्न आया कौन सा था, 4 फीट जब उसकी हाइट है वेट उसका 50 है, तो कहता है ये दोनों उसने यहाँ पर इस वाली इक्वेशन को दिया और इससे क्या निकला y के प्रेडिक्ट किया। कहते हैं मतलब क्या हुआ कि एक वेट तो उसको दिया हुआ था कोरिस्पोंडिंग 4 फीट, 4 फीट के कोरिस्पोंडिंग उसको वेट कितना दिया हुआ था इज इक्वल टू 50। डन। अब कहते हैं ये वाला जो गिवन वेट है ये तो क्या है उसका टारगेट है, ये तो उसका टारगेट है टारगेट वेट। अब कहता है जब उसने 4 फीट हाइट को इसको दिया इस वाले न्यूरल नेटवर्क को तो इसने क्या जनरेट करके दिया, बताओ क्या जनरेट करेगा ये, तो इसने जनरेट किया कि 0.5 मल्टीप्लाइड बाय कितना 4 प्लस कितना 0.2, ये वाली इक्वेशन में रख दिया ना, तो ये अपनी सारी इक्वेशन नोन है, मुझे वेट्स भी पता है मुझे इनपुट भी पता है इनपुट इक्वल टू 4, तो इसने कहता है कुछ मेरी हाइट जनरेट कर दी। अब कहता है वो वाली हाइट इसको सॉल्व करो जितना भी आएगा उसको साइंटिफिक या फिर इसमें भी लेके चलो उसको कितना मर्जी आए उसको मान के चलो कि वो कितना है मेरा ऑब्जर्व्ड आउट, वो मेरी ऑब्जर्व्ड आउट। तो एक तरह से क्या हुआ आपके पास, आपके पास कि एक गिवन वेट के कोरिस्पोंडिंग आपके पास क्या चीजें आ गई, एक तो आपके पास टारगेट ऑलरेडी पड़ा है और एक आ गई आपके पास ऑब्जर्व। वेट मेरा 4 था, एक मेरे पास टारगेट वैल्यू ऑलरेडी पड़ी थी वो मेरे पास 50 थी और एक इससे सॉल्व करके आ गई सपोज वो मेरे को होगा सपोज इसको सॉल्व कर रहा हूं कितना आ गए कितना ना बेटे बताओ सॉल्व करके 2.2 यस सर है ना 2.2 आ गया 2.2 आ गया। ऐसे क्या था नेक्स्ट वाला सैंपल का 4.3, तो 4.3 इसका वेट दिया हुआ है इसके कोरिस्पोंडिंग 52 इसका टारगेट था और कुछ इसने जनरेट करके दिया सपोज 3.2। डन। तो कहता है इस तरीके से सारे सैंपल्स की कोरिस्पोंडिंग ऑब्जर्व आउटपुट जनरेट कर लो, आ जाएगी ऑब्जर्व आउटपुट। डन। यस सर। अब कहता है उस ऑब्जर्व आउटपुट को प्लॉट करो, उस वाली ऑब्जर्व आउटपुट को कहता है सेम तरीके से आप प्लॉट करो, तो एक तरीके से होगा क्या सैंपल्स तो आपके यही वाले थे जो इनिशियली गिवन थे सैंपल्स तो यही थे। अब कहते हैं जो शुरू की जो लाइन आई सपोज कहता हूं ये वाली लाइन आई, ये लाइन किसको शो कर रही है कि जब मेरे वेट्स ये वाले थे दोनों तो जैसे जैसे इधर वेट बढ़ा तो उसने हाइट बढ़ाने का वाई की जो वेरिएशन है कॉरस्पॉन्डिंग टू एक्स वो इस तरीके से थी। ठीक है बेटे ये समझ रहे हैं ये वाला ग्राफ कैसे है, हमने रैंडमली इनिशियलाइज किया था इन दोनों वेट्स को, इन दोनों वेट्स को इनिशियलाइज करने के बाद मैंने ऑब्जर्व वैल्यू निकाली, उस ऑब्जर्व वैल्यू को मैंने क्या किया यहाँ पर प्लॉट किया इन द फॉर्म ऑफ दिस, ये वाली मेरी लाइन आ गई इससे पॉइंट्स को जॉइन करते रहे कुछ और कुछ नहीं किया। डन। अब कहता है कि ये हुई आपकी आइटरेशन नंबर 1। अब कहता है इस आइटरेशन नंबर 1 के बाद आप क्या करो कि ये वाला सपोज पॉइंट उठाया आपने ये वाला 4 फीट वाला पॉइंट उठाया, कहता 4 फीट यहां पर था और जो इसने इसकी हाइट और उसका वेट प्रेडिक्ट किया था वो कहता ये था ना, लेकिन कहता है जो ऑब्जर्व वेट है वो ये है, ये वाली दो पॉइंट समझ रहे हो, ये वाला जो पॉइंट है लाइन पर ये क्या है ऑब्जर्व है और ये वाला जो वेट है ये जो टारगेट है ये है जो एक्चुअली वो वहां पर थी, तो कहता है इन दोनों में से क्या करो एक डिफरेंस फाइंड आउट ये वाला, ऐसे कहता सेकंड पॉइंट उठाओ तो वो यहां था ये वाला डिफरेंस फाइंड आउट करो, मान लो कोई पॉइंट यहां था ये वाला डिफरेंस फाइंड आउट करो, तो कहता है इस तरीके से सब में डिफरेंस फाइंड आउट करो, तो एक तरह से डिफरेंस किस किस चीज में फाइंड आउट किया हमने द वैल्यू व्हिच वाज एक्चुअली देयर एंड द वैल्यू व्हिच वाज जनरेटेड फ्रॉम आवर न्यूरल नेटवर्क।
getting it today? Done? Yes, sir. तो कहता है हर एक पॉइंट में जो एक्चुअल था और जो ऑब्जर्व है उसके बीच में डिफरेंस फाइंड आउट करो। वो ये डिफरेंस को बोलेंगे क्या? दिस विल बी कॉल्ड एज एरर कोरिस्पोंडिंग टू योर पॉइंट पी। इसको क्या बोलेंगे? एक एरर इसके लिए आएगी, उसको क्या बोलेंगे? ई ऑफ वन। इसको क्या बोलेंगे? ई ऑफ टू। ऐसे कितनी एरर्स निकलेंगी? ई ऑफ पी। कितने नंबर ऑफ पैटर्न्स हैं? डन बेटा, सबके एरर्स निकलेंगे ना। तो कहते सबके लिए ये एरर्स कैलकुलेट कर लो। अब कहता है कि कैलकुलेट करने के बाद अब क्या करना है? ये कहता है कि इसको रफ कर दे। नेक्स्ट में कहता है कि कोई एरर है, लेट इट बी इक्वल टू ई। तो ई एरर किसके इक्वल हुई? कहता है कि एरर फॉर ऑल पैटर्न्स पी। और इसके लिए जो टारगेट था माइनस जो ऑब्जर्व, ऑब्जर्व को मैंने क्या बोल दिया? सपोज लेट इट बी वाई, वाई ऑफ पी। कहता है इसको माइनस कर दो। ये इक्वेशन बेटे सबको समझ आ रही है? टारगेट माइनस ऑब्जर्व। अब कहता है इसका करो स्क्वेयर। स्क्वेयर क्यों किया? कौन बताएगा स्क्वेयर क्यों किया? है आइडिया किसी को? इस एरर का इसका स्क्वेयर क्यों किया? डिफरेंस का। बिकॉज वी आर इंटरेस्टेड इन मैग्नीट्यूड ओनली। थ्री माइनस फोर इज इक्वल टू माइनस वन। अब वन मैग्नीट्यूड की एरर तो है यहाँ पर। सिक्स माइनस फाइव इज इक्वल टू वन। वन मैग्नीट्यूड की एरर वहां पर भी है। तो वी आर नॉट बोदरिंग अबाउट साइन एंड नॉट वेदर द डिफरेंस वॉज मैग्नीट्यूड नेगेटिव और वॉज ऑफ मैग्नीट्यूड पॉजिटिव। डजंट मैटर एट ऑल। हमारे लिए तो वो क्या है? एक एरर है। तो कहता है इसलिए उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए इसका स्क्वायर। तो कहता है ये एक्चुअल में आपकी क्या हुई? एरर। डन। अब बेटे नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, कहता है अब ये जो एरर हमारे पास आई है बस यही हमारे काम की है। नाउ वी आर गोइंग टू वर्क अपॉन दिस एरर। दिस एरर नीड्स टू बी मिनिमाइज्ड एज द टाइम प्रोग्रेसेस एज द नंबर ऑफ आइटेशंस इंक्रीजेस फॉर ट्रेनिंग ऑफ आवर न्यूरल। दिस एरर इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग फॉर दिस। समझ रहे हो? अब कहता है कि हमें इस एरर के कॉरेस्पॉन्डिंग डिसीजन लेना है। वो डिसीजन क्या करेगा? ये जो आपका ये W of K1 और W of K0 इन दोनों को मॉडिफाई करो इन सच ए वे दैट इन द नेक्स्ट आइट्रेशन दिस एरर लेसर। नेक्स्ट वाली आइट्रेशन पे ये एरर आपकी मिनिमाइज हो और थोड़ी डिक्रीज हो। ये इटरेशन नंबर 1 थी, 2 में डिक्रीज हुई, फिर 3 में और डिक्रीज होगी, 4 में और डिक्रीज होगी। मींस एज द नंबर ऑफ इटरेशंस इंक्रीजेस दिस एरर विल कीप ऑन डिक्रीजिंग एंड दैट इज आवर मेन गोल। हम चाहते क्या हैं परफेक्टली? हम एट द एंड हमें चाहिए क्या? हमें एग्जैक्टली ये वाले जो टारगेट है और ऑब्जर्व वैल्यूज को दोनों को मैच कर। ये मैच कब करेंगी? जब उनके बीच में एरर मेरी बस। बोले यही ओवरऑल कंसेप्ट है ग्रेडिएंट डिसेंट स्टीपेस्ट डिसेंट एल्गोरिथम। इसके ऊपर मोस्टली न्यूरल नेटवर्क्स हमारे काम। क्या अगर बेटे किसी को डाउट हो तो पूछो, क्योंकि इससे आगे तभी पढ़ने का फायदा है जब आपकी हाथ में कोई क्वेश्चन हो पूछो बेटे। स्विच ऑन योर माइक एंड देन आस्क। हां जी बेटे, गौरव संधु गुप्रीत कहते हैं। यस यस सर। कुछ बेटे क्वेश्चन हो पूछ लो। नो सर, क्लियर है सर। चलो डन, वेरी गुड। और बेटे किसी को क्वेश्चन हो पूछ लो। चलो तो बेटे आगे बढ़ते हैं। अब कहते हैं आगे बढ़ने में क्या हुआ? हमने एरर निकाल दी। अब सपोज कहता है ये जो एरर है, ये जो एरर है लेट अस ट्राई टू प्लॉट इट अगेंस्ट द वेट्स। वेट्स मेरे कितने दे? दो ही वेट्स हैं इसमें। कौन कौन से वेट्स हैं? W of K1 और W of K0। इसको मैंने क्या बोला? स्लोप बोला। और इसको क्या बोला? इंटरसेप्ट। अब कहते हैं सपोज इनके अगेंस्ट में अपनी एरर को प्लॉट करता हूं, तो क्या हुआ? ऑर्थोगोनल है।
together W of K one मेरा यहाँ पे गया, W of K zero मैंने यहाँ पे दिया और error मैंने vertically plot कर दी। तो कहते हैं कि इसको plot करो और plot करने में कहीं भी आ सकता है, यहाँ पे initialize के बाद यहाँ पे W of K zero K one को यहाँ पे initialize कहीं भी plot किया, तो कहते हैं आपका curve बन के आएगा bell shape। अब कहते हैं ये वाला curve यू फाइंडिंग most of the books, most of the study material for machine learning, for data mining and many more. So that is how to understand the problem. And this is only one of the curve. You may be having a curve like this also. You may be having a curve like this also. बहुत सारे curve हो सकते हैं, लेकिन इसमें simplicity ये दिया कि let it be a bell shape. ठीक है? समझ रहे हो? कहता है कि बेल शेप्ड कर्व उसने ले लिया, तो कहता है बेल शेप्ड कर्व का मतलब क्या कहने का, कहता है कि एक पॉइंट है सपोज यहां पर, तब कहता है एक पॉइंट का यहां पर पॉइंट होने का मतलब क्या है, यानी कहता है एट दिस पॉइंट देयर वर सर्टेन वैल्यू ऑफ w ऑफ a 0 एंड w ऑफ k 1 कि w ऑफ a 0 w ऑफ k 1 की कुछ एक वैल्यूज के लिए ये वाला मेरा एरर यहाँ पर जनरेट हो गया। ठीक है, अब कहता है जब ये एरर यहाँ पर जनरेट हो गया, ये वाली कहीं भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ पर नहीं हो सकता है, हमने खाली सिंपली इसे लिख दिया। तो कहता है यहाँ पर पॉइंट था, तो कहता है नाउ ट्राई टू फाइंड द रेट ऑफ चेंज ऑफ दिस एरर एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट। अब रेट ऑफ चेंज क्या होता है, ज्योमेट्रिकली इट इज द स्लोप ऑफ द लाइन एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट। कहते इस वाले पॉइंट पे स्लोप ऑफ द लाइन निकाल लो। ठीक है, अब डायरेक्टली दिखाई दे रहा है स्लोप, स्लोप क्या इसमें नेगेटिव है, बोला एरर किस साइड बढ़ रही है, इस साइड बढ़ रही है ना, तो डायरेक्शन ऑफ इंक्रीज ऑफ एरर मेरा इस साइड है स्लोप। तो कहता है जिस डायरेक्शन में आपकी एरर प्रोपेगेट हो रही है ट्राई टू फाइंड ए फैक्टर जस्ट अपोजिट टू दैट डायरेक्शन and change your weights WK and W of A1 corresponding to that factor. समझ रहे हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, ये वाला एक पॉइंट है, एरर है यहाँ पर, कहता है इस पॉइंट पर मैंने क्या निकाला, रेट ऑफ चेंज ऑफ एरर, रेट ऑफ चेंज ऑफ एरर क्या दे रहा था, मैंने स्लोप ऑफ द लाइन निकाला, या फिर बोलो कि मैंने क्या निकाला डायरेक्टली इस वाले पॉइंट पे स्लोप निकाला, वो स्लोप मुझे क्या डिजाइनेट कर रहा था कि ये भी डायरेक्शन ऑफ चेंज ऑफ एरर है, इस वाले डायरेक्शन में इंक्रीज हो रही है, तो कहता है वो उस वाले सेम फैक्टर से यदि यहाँ इस डायरेक्शन में जा रहा था तो अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करूं, अपने वेट्स को चेंज करूं अपोजिट डायरेक्शन में, तो नेक्स्ट वाले आइटरेशन में मेरा एरर नीचे आएगा। बेटा ये वाली लाइन कितने लोगों को क्लियर हुई है, प्लीज वो चैट बॉक्स में लिख दो या फिर माय कॉन्टैक्ट पे बोल दो, ये बहुत एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हमने क्या निकाला, रेट ऑफ चेंज ऑफ एरर निकाला, जैसे स्लोप निकाला, उस रेट ऑफ चेंज ऑफ एरर निकालने के बाद वी जस्ट एडिट दैट प्रोपोर्शनल टू द अपोजिट डायरेक्शन, उस अपोजिट डायरेक्शन में ऐड करने से होगा क्या, नेक्स्ट वाले इटरेशन पे वो जो एरर होगी वो नीचे आएगी, क्योंकि मैंने अपोजिट डायरेक्शन उसकी ऐड की, इधर जा रहा था तो मैंने इधर को ऐड किया उसमें, समझ गए, ये पॉइंट सबके क्लियर है, यस सर। तो कहता है कि इसमें एरर निकालो, स्लोप निकालो और उसकी अपोजिट डायरेक्शन में फैक्टर निकालो, ठीक है, उस अपोजिट डायरेक्शन के फैक्टर की कॉरस्पॉन्डिंग क्या करो, इसको डब्ल्यू के जीरो और डब्ल्यू ऑफ के वन को चेंज करो, जब उस अपोजिट फैक्टर से ये चेंज होंगे तो नेचुरल है कि नेक्स्ट वाले टाइम पे मेरी एरर यहाँ कम आएगी, देन फिर सेम प्रोसेस पे रिपीट करो, यहाँ पर स्लोप निकालो क्योंकि रेट ऑफ चेंज इस वाले डायरेक्शन में है तो इसमें चेंज करो तो यहाँ पर आएगी, इस तरीके से एज द नंबर ऑफ आइटरेशन इंक्रीजेस आपकी एरर नीचे आती रहेगी, और हमारा टारगेट क्या है, ये कौन सा, यहाँ पे मिनिमल एरर, हमें कहाँ रीच करना है, यहाँ पर मिनिमल एरर पर हमें रीच, दिस शुड बी आवर टारगेट। तो कहता है काफी सारे नंबर ऑफ आइटरेशंस करो, स्लोप निकालो, स्लोप के अपोजिट डायरेक्शन का फैक्टर
निकालो उस वेक्टर को ऐड करके, ये सब्ट्रैक्ट करके, ये जो वेट्स हैं कौन से वेट्स हैं, ये कंफ्यूज मत होना बेटे अभी, ये वाले दोनों वेट्स हैं, ये क्या है w of k 0 था, ये क्या है w of k 1 है, ये क्योंकि बायस वाला था प्लस 1 है, और ये x है और यहां पर मेरा 1, तो ये वाले जो दोनों वेट्स हैं ये दोनों वेट्स चेंज करो, फिर से y निकालो, सभी y's के लिए फिर एक एरर निकालो, उस एरर को क्या करो, एक चेंज निकालो इन अपोजिट डायरेक्शन, उस चेंज के कोरिस्पोंडिंग क्या करो, मॉडिफाई करो किसको, वेट्स को मॉडिफाई करो इन दोनों को, फिर से आउटपुट निकालो एंड जस्ट कीप ऑन रीइटरेटिंग द थिंग्स टिल वी डिडंट रीच टू द मिनिमम मिनिमम, कहते यहां तक रीच। अब कहते ये वाला केस इधर भी हो सकता था यहां पर, है ना, यहां पर क्या है, ये पॉजिटिव स्लोप की लाइन है इस साइड, तो एरर क्या करेगी इधर जाएगी, तो कहते हैं इसके अपोजिट डायरेक्शन में यहां आएगी, फिर यहां आएगी, फिर यहां आएगी, तो कहते हैं यहां पर भी वो ऑटोमेटिकली इस पॉइंट को आपकी रीच करेगी, ठीक है बेटे। तो कहते हैं नाउ द नेक्स्ट टास्क इज टू फाइंड द फॉर्मूला और टू ड्राइव द इक्वेशंस फॉर मॉडिफिकेशन ऑफ दीस वेट्स for finding this change in error and to find this error. Next वाला हमारे लेक्चर error को हमें drive करना है, exactly उस error के corresponding slope निकालना है, या change in error निकालना है, उस change in error के corresponding जो उसके weights नहीं, तो ये हमारा next वाले लेक्चर, ठीक है बेटे। अब कहते हैं कि ये वाला तो मैंने आपके लिए केस दिया जो स्टैंडर्ड वन, इसमें हम क्या मान के चले, दैट the error curve is not containing any local minimum, local minimum minimum ya local maximum ka matlab kya hota hai ki suppose mera curve iski bajaye kya tha, ye tha, ye curve tha suppose, ya fir yahan par bhi kuch aise, to kehta hai isme bahut sare local minima hai, yes no, iske baad yes. Mein yahan par jayega ruk jayega, lekin aur bhi minimum to ye hai, done, मुझे तो मिनिमम ग्लोबल मिनिमम पर पहुंचना है ना, वो तो ये है, तो कहता है ये तो यहीं पर रुक जाएगा, तो कहता है टू अवॉइड दीस कंडीशंस वी हैव टू बी वेरी कॉशियस व्हाइल चूजिंग आवर एक्टिवेशन फंक्शन एंड दिस इज व्हाई आवर एक्टिवेशन फंक्शन शुड फॉलो सम कैरेक्टरिस्टिक्स दैट इट शुड बी कंटीन्यूअस फंक्शन, सेकंड वन इज इट शुड बी मोनोटोनिक इन नेचर, मोनोटोनिक मींस कि एक बार डिक्रीज होकर दोबारा इंक्रीज नहीं करेगा, यस नो, तो कहता है जस्ट बाय द चॉइस ऑफ योर एक्टिवेशन फंक्शन वी कैन जस्ट अवॉइड द क्रिएशन ऑफ लोकल मिनिमास आल्सो, डन बेटे। तो नेक्स्ट वाली क्लास में वी आर गोइंग टू लुक आफ्टर हाउ दिस एरर इज कैलकुलेटेड, हाउ दिस रेट ऑफ चेंज इज गोइंग टू बी जनरेटेड, उस रेट ऑफ चेंज की कॉरस्पॉन्डिंग हाउ दिस वेट्स आर गोइंग टू बी मोड, सो वी विल कंटिन्यू फ्रॉम टुमारो, कंप्लीटिंग, सो दैट्स ऑल, इज देयर एनी क्वेश्चन प्लीज फील फ्री टू आस्क एनी क्वेश्चन, क्वेश्चन कोई प्रॉब्लम हो वैसे भी कोई डिस्कस कर सकता है, हाँ जी बच्चों है कोई क्वेश्चन, नो क्वेश्चन, चलो हाउ शुड वी कंक्लूड, ठीक है बेटे, थैंक यू सो मच फॉर पेइंग अटेंशन, टुमारो आल्सो सेम टाइम सेम प्लेस, डन, ठीक है बेटे, यू मे ऑल लीव, थैंक यू, थैंक यू सर।